ये है सीगल जो पफिन के बच्चों को उठाकर ले जाती है। दरअसल पफिन समुद्री चट्टानों की ऊंचाई पर 3 फीट गहरी सुरंग खोदकर घोंसले बनाता है। उसमें केवल एक ही अंडा देता है। लेकिन समस्या ये है कि सीगल इनका सबसे बड़ा दुश्मन है और बहुत चालाक भी, जो हर समय पफिन कॉलोनी के ऊपर मंडराता रहता है। और जैसे ही पफिन शिकार की तलाश में घोंसले से दूर जाता है तो सीगल अंदर घुसकर अंडा फोड़ देता है या फिर बच्चे को उठा ले जाता है। लेकिन पफिन के पास मजबूत पंजे नहीं होते हैं लड़ाई के लिए, इसलिए ये सीगल का सामना